आखिर सोने की चिड़िया कहाँ जाने वाला भारत अंग्रेजों का गुलाम कैसे बना? 16वीं शताब्दी में ईस्ट इंडिया कंपनी भारत आई थी, कहने को तो सिर्फ मसालों और कपड़ों का व्यापार करने, लेकिन जब उन्होंने यहाँ की अपार संपत्ति को देखा तो उनके मन में लालच आ गया। उन्होंने सोचा कि अगर वह भारत पर कब्जा कर लेता है तो फिर उन्हें और कुछ करने की जरूरत नहीं होगी। लेकिन समस्या यह थी कि अंग्रेजों के पास ना तो कोई बड़ी सेना थी और ना ही भारत पर सीधा हमला करने की ताकत। ऐसे में उन्होंने एक चाल चली, फूट डालो और राज करो। उन्होंने भारतीय राजाओं को आपस बढ़ा दिया। जैसे ही राजा कमजोर हुए, अंग्रेजों ने हमला बोल दिया। अंग्रेजों ने प्लासी और बक्सर की लड़ाई जीतकर बंगाल, बिहार और ओडिशा पर कब्जा कर लिया। अंग्रेजों के इसी चालाकी ने हमें धीरे धीरे गुलामी की जंजीरों में जकड़ दिया। ऐसी और वीडियो देखने के लिए एक सब्सक्राइब जरूर करें।